बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तैयारी पकड़ लें पाकिस्तान वालों, आने वाले 24 घंटों के दौरान मज़ीद लगातार बारिशों की बड़ी खबर आ गई। कहां पर ये बारिशें होंगी, इसके मुतालिक अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक मगरबी हवाओं का सिस्टम अभी कमज़ोर नहीं हुआ। मज़ीद वक्फे से बारिशों की पेशन गोई। आज रात से आने वाले 24 घंटों के दौरान मज़ीद मगरबी हवाएं मुल्क के बालई और वस्ती इलाकों में दाखिल होंगी और साथ में बोरे अरब से ताकतवर नम आलूद हवाएं भी सपोर्ट करेंगी, जिसके बाद मज़ीद तेज़ तूफ़ानी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान। आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी सिस्टम के तहत कोयटिया, खुस्तार, बारखान, लोरालाई, हरनाई समेत बालई, शुमाली मशरकी बलोचिस्तान, पेशावर, कोहाट, मर्दान, करक, थल, वाना, बन्नू, सुवात, चित्राल, दीर समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों और इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, अटक, चकवाल, बखर, लिया, कोई सलीमान, राजनपुर, जबकि मुल्तान, फैसलाबाद, लाहौर, भावलपुर में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। ताम बाले मगरबी सिंध में गरज चमक वाले बादल बन सकते हैं, एक दो मकामात पर बारिश का इम्कान। जबकि कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान में मौसम अबरालूद रहने के साथ वक्फे से बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी हो सकती है। मज़ीद लाइट मीन थंडरस्टॉर्म बारिशों के मुतालिक मौसम का हाल जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत शुक्रिया।